أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل ادعوا الذين زعمتم من دون الله لا يملكون مثقال ذرة في السماوات ولا في الأرض وما لهم فيهما من شرك وما له من منهم من ظهير ولا تنفع الشفاعة عنده إلا لمن أذن له حتى إذا فزع عن قلوبهم قالوا ماذا قال ربكم قالوا الحق وهو العلي الكبير قل من يرزقكم من السماوات والأرض قل الله وإنا أو إياكم لعلى هدى أو في ضلال مبين قل لا تسألون عما أجرمنا ولا نسأل عما تعملون قل يجمع بيننا ربنا ثم يفتح بيننا بالحق وهو الفتاح العليم قل أروني الذين ألحقتم به شركاء كلا بل هو الله العزيز الحكيم صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين بزرگان محترم برادران عزیز کافی دنوں کے بعد میرا یہ سلسلہ دوبارہ شروع ہو رہا ہے بیچ میں میری طبیعت کچھ ایک دو ہفتے خراب رہی پھر اس کے بعد کچھ حالات بڑے خراب رہے امن و امان کے حوالے سے کچھ اس کی وجہ سے ناغے ہو گئے قرآن پاک کی جو آیت ہم نے جہاں چھوڑی تھی آیت نمبر 21 سورہ سبا کی ہم نے پوری کر لی تھی اب یہاں سے درس اس کے آگے کا شروع ہو رہا فرمایا اللہ رب العزت نے یہ جو آگے آیات آ رہی ہیں یہ توحید کے حوالے سے آ رہی ہیں کہ اللہ رب العزت نے جو توحید کا حکم دیا اور ان کے جو اعتراضات اور شبہات تھے توحید کے حوالے سے اس کا بیان یہاں پر ہے قرآن پاک میں اللہ رب العزت نے اصل جو مضمون بیان کیا توحید کا مضمون بکثرت بیان کیا کہ اللہ ایک ہے اللہ کے سوا اللہ وحدہ لا شریک ہے اللہ کے ساتھ کوئی شریک نہیں جنت کا بیان دوزخ کا بیان اور اس بات کا بیان کہ دنیا ایک بے حقیقت چیز ہے یہ کسی طرح ہمارے آپ کے سب کے دماغ میں آ جائے تو ہمارے پتہ نہیں بے شمار ہمارے گناہ ختم ہو جائے آنکھوں سے دیکھتے ہیں پرکھتے ہیں صبح شام اس کا مظہر ہم لوگ دیکھتے ہیں شاید ہی کوئی انسان ہو جو نہ دیکھتا کہ دنیا کوئی حقیقت نہیں آج ہی میں ظہر کی نماز میں ایک جنازے میں شریک تھا آج ہی کی بات ہمارے ایک دوست ہیں بڑے کاروباری بڑا اللہ نے ان کا بڑا وسیع کاروبار دیا کل رات تک اپنی دکان پہ معمول کے سارے کام نمٹائے گھر بھی آئے دکان سے اور کام سارے کیے اور صبح کے قریب انتقال ہو ابھی پچھلے ہفتے ایک بہت بڑے عالم دین ہیں ملتان کے مولانا قاری دیاس قاری دری صاحب ہوشیار بوری رحمت اللہ علیہ بڑا مدرسہ بھی ہے اور قرآن پاک کی بڑی خدمت کی اس خاندان نے انہوں نے تو اچانک اتنا ملی ان کا انتقال ہو گیا ابھی پچھلے ہفتے کی بات میں نے ان کے بیٹے کو فون کیا وہ بھی عالم ہے ماشاءاللہ میں نے کہا کیا ہوا والد صاحب وہ کہہ رہے ٹیلی فون پہ بات کرتے کرتے انتقال ہو گیا کوئی بیماری نہیں کچھ نہیں تو دنیا کی بے حقیقتی تو ہم لوگ صبح شام دیکھتے لیکن عبرت کی نگاہ سے کوئی دیکھے تو وہ دیکھتا اور دیکھنی چاہیے قرآن پاک نے اس بات کو اتنا جگہ جگہ بیان کیا
कि वमल हयात दुनिया इल्ला मताउल गुरूर, दुनिया की जिंदगी सिर्फ धोखे का सामान है, पल की तो खबर हम में से किसी को है नहीं, पल की खबर नहीं। और प्रोग्राम हैं कि न खत्म होने वाले प्रोग्राम, सदियों के प्रोग्राम हैं, वो भी खत्म ना हो तो क्या ये है? जब सब कुछ आंखों के सामने है तो उस दुनिया के खातिर जिसकी मिनट का हमें पता नहीं, जिसके लम्हों का हमें पता नहीं, और ये भी हम जानते हैं कि दुनिया में जो हम कमाते हैं, दुनिया में हम जो हासिल करते हैं, जिसके पीछे हम अपने रब की एक एक हुक्म को तोड़ते हैं, इंसानों के साथ बुरा सलूक करते हैं, जो हम कमाएंगे दुनिया में रह जाएगा, साथ नहीं कुछ जाना। जब इंसान की मौत आती है सबसे पहले तो इंसान का नाम खत्म होता है, सबसे पहले नाम खत्म होता है। मिसाल के तौर पे किसी शख्स का नाम जैद है, चलते फिरते इंसान को कहते हैं कि जैद है, लेकिन इंतकाल के बाद कहते हैं कि जैद की मैयत वो है। अब वो जैद नहीं रहा, वो जैद की मैयत हो गई। भाई मैयत को इधर ले आओ, मैयत को आगे ले आओ, जनाजा कब होगा, फलाने का जनाजा कितने बजे होगा, अब वो जैद जैद नहीं रहा, अब उसके मैयत हो गई, उसका जनाजा हो गया। दूसरे नंबर पर उसके जितना माल और दौलत दुनिया भर में उसने कमाया था, असासे थे, जायदादें थी, रुपया पैसा था, जो भी इंसान के पास था, उसकी मिल्कियत अल्लाह ताला उसके ऊपर से खत्म कर देते, कोई चीज उसकी मिल्कियत में बाकी ही नहीं रहती, वो खुद ब खुद अल्लाह के बनाए हुए हिस्सों के मुताबिक उसके वरासे में मुंतकिल हो जाता है। तीसरे नंबर पर इंसान की जब मरता है, इंसान की जब मौत आती है, तो शुरू में कुछ दोस्त वो होते हैं जिनका ताल्लुक दूर का होता है, उनको तला मिलती है, वो सिर्फ अफसोस ही करते हैं, बड़ा अफसोस हुआ साहब उनका इंतकाल हो, इससे आगे कुछ नहीं। कुछ वो रिश्तेदार होते हैं जिनसे फासले का ताल्लुक होता है, बहुत करीब के नहीं होते, वो भी जनाजे में आ गए, नहीं तो बाद में कभी ताजियत के लिए आ गए। तीसरे नंबर पर इंसान के अपने बीवी बच्चे होते हैं, औलाद होती है, बहन भाई होते हैं, मां बाप जो हयात हो, वो रोते रहते हैं, गम करते हैं, यकीनन फितरी गम होता है, इसमें तो कोई शक नहीं, लेकिन आहिस्ता आहिस्ता, ये तो दुनिया का उसूल है, आहिस्ता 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 वो सारा सिलसिला अपने वक्त पर पूरा हो जाता है, लोग भूल ही जाते हैं कुछ दिनों के बाद क्या हुआ था, कैसे हुआ, किसी ने क्या अजीब बात कही, उसने कहा कि 10-20 साल के बाद तो आप ये बावर भी नहीं करा सकते कि आप दुनिया में भी आए थे, लोगों को आप ये बता भी नहीं सकते कि आप दुनिया में आए भी थे, आपका कोई वजूद भी था, हां कोई काम करके चले गए हो ऐसा जो इंसानियत के लिए फायदेमंद हो तो एक अलग बात है। तो अल्लाह ताला ने कलाम पाक में जगह जगह तौहीद का बयान, दुनिया की बेसबाती का बयान, दुनिया की नाकदरी का बयान, जन्नत और दोजख का बयान, आखिरत की पायदारी का बयान के असल बाकी रहने वाली चीज आखिरत और दुनिया की नापायदारी का बयान। यहां पर भी जो मजमून अल्लाह ताला शुरू फरमा रहे हैं, यहां पर भी अल्लाह ताला मजमून यही फरमा रहे हैं कि असल चीज तौहीद है, उसके ऊपर लोगों के जो एतराजात थे उसका जवाब, कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उदउ, आप पुकारिए, कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप फरमा दीजिए, उदउ अल्लज़ीन ज़अमतुम मिन दूनिल्लाह, तुम बुलाओ तो सही अपने उन माबूदों को अल्लाह के अलावा जिनको तुम खुदा के बराबर शरीक ठहराते थे, ला यमलिकूना, यानी अल्लाह ताला गैर मुस्लिमों से कहते हैं कि बताओ कहां गए तुम्हारे वो माबूद जिनको तुम अल्लाह के अपने हाथों से माबूद बनाते, और उनको पूछते। मैं एक मरतबा श्रीलंका गया हुआ था, बुद्धिस्ट मुल्क है, बुद्ध बुतों को पूजा पाठ करने वाली, तो मैं एक बाजार से गुजरा, पता नहीं कहां था, कहां से हम आ रहे थे, वो बाजार से मैं गुजरा तो
मैंने देखा ये जीप बाजार है, पता नहीं क्या चीज बन रही है, बड़े बड़े बुत बना रहे थे लोग बैठे हुए, दुकानदार जैसे कारीगर होते हैं ना, वो कुछ बुतों का बाजार था, वहां पे बुत बन रहे थे। मैं देखता रहा, गाड़ी से गुजरते हुए देखा मैंने, मैं देखता रहा कि एक लाइन थी, बहुत लंबी रोड थी, हर दुकान के ऊपर बुत रखे हुए भी थे और वो बुतों को ठोका पीटी कर रहे थे, कोई उल्टा लिटा के सीधा लिटा के मार रहे कूट रहे उनको, पता नहीं क्या कर। मैं बहुत देर तक उस बाजार को देखता रहा, मैंने कहा इन अकल के अंधों को देखो कैसे, तो पढ़े लिखे तो हैं, कुछ ना कुछ तो तालीम इनके पास भी है, लेकिन इनके दिलो दिमाग में ये नहीं आई कि जिस बुत को हम उल्टा लिटाकर ठोक रहे हैं, पीट रहे हैं, कीलर ठोक रहे हैं, उसके ऊपर हथौड़ियां चढ़ा रहे हैं, अभी इसको सीधा करके इससे मांगना शुरू कर देंगे, नहीं आती बात। मैं बहुत देर तक इबरत से उनको देखता रहा, मैंने कहा देखो नहीं आती समझ में, इसी को अपने हाथों से बना रहे हैं, इसी के मसाले लगा रहे हैं, अभी तोड़ दे खुद भी तोड़ देंगे उसको, और उसको खड़ा करके अब उसके आगे पूजा पाठ शुरू कर दी। अकल के अंधेरी तो कौन है, हाथों से तराशे हुए बुत बना, हाथों से बनाए हुए बुत, उनसे मुरादें मांग रहे हैं, उनसे दुनिया की हाजतें मांग रहे हैं, वो अपने खुद बनने में वो दूसरों का मोहताज, वो क्या हमारी किसी इंसान की जरूरत को पूरा कर सकता है। लेकिन अकल के अंधों की कोई कमी नहीं है, आपके बराबर से शुरू हो जाते हैं इंडिया से, और आप चले जाइए सिंगापुर तक, ये सारे बुद्धिस्ट मुल्क हैं, बीच में एक आध इंडोनेशिया और मलेशिया आता, बांग्लादेश आता, बाकी सारे बुद्धिस्ट ममालिक हैं, करोड़ों के हिसाब से इंसान हैं, जहां पर ये सारा मुल्क, ये सारे ममालिक ये सिर्फ बुतों की पूजा करते हैं, अपने हाथों से बनाएंगे, अपने हाथों से बुतों को करेंगे। अल्लाह रब्बुल इज्जत इसी बात को फरमा रहे हैं कि तुम पुकारो उन लोगों को, बुलाओ उन लोगों को जिनको तुम ये समझते थे कि ये अल्लाह के शरीक हैं। अल्लाह ताला फरमाते ला यमलिकून मिसकाल जर्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्क वमा लहुम मिन ज़हीर। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये जो बुत हैं वो मालिक नहीं है आसमान और जमीन के एक जर्रे के बराबर भी, जर्रे के वजन के बराबर भी आसमान और जमीन के मालिक। वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्क, और न इन बुतों का इस जमीन व आसमान के बराबर के अंदर कोई अदना सी भी शराकतदारी है। अल्लाह वहदहु ला शरीक इस जमीन व आसमान का मालिक। वमा लहुम मिन ज़हीर, और ना अल्लाह का कोई इनमें से कोई मददगार भी नहीं था। ये तो हमारी अकलें उल्टी हैं कि हम अल्लाह को छोड़कर दूसरे इंसानों को समझते हैं कि ये हमें सब कुछ दे देगा। वला तनफ़ुश शफ़ात इंदहू इल्ला लिमन अज़िन लहु। और ये बुत ये नफा नहीं दे सकते सिफारिश का कि अल्लाह की बारगाह में खड़े होकर सिफारिश भी कर सके, इल्ला लिमन अज़िनला, हां जिसको अल्लाह इजाजत दे दे, किसी को अल्लाह इजाजत दे दे सिफारिश की तो सिफारिश वो करेगा। अल्लाह की बारगाह में कोई सिफारिश नहीं कर सकता, जबान ही नहीं खुलेगी किसी। अल्लाह की बारगाह में सिफारिश नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम करेंगे। छोटे मासूम बच्चे जिसको हजरत आयशा सिद्दीका रजी अल्लाह अन्हा फरमाती जन्नत की चिड़ियाएं हैं, जो बच्चे नहीं छोटे गोद के इंतकाल कर जाते, वो अपने मां बाप के लिए सिफारिश करेंगे कि अल्लाह ये मेरे मां बाप हैं। वो बच्चा तो बच्चा दो जख्मे तो नहीं आना उस बच्चे ने, उसके मां बाप के लिए वो बच्चा सिफारिशी बनेगा। हाफिज कुरान अल्लाह की बारगाह में सिफारिश करेगा अपने खानदान को, उन 10 इंसानों के लिए जिनके ऊपर जहन्नम वाजिब हो चुकी होगी, उसको हक होगा। शहीद वो अल्लाह के जिसने अल्लाह के रास्ते में अपनी जान दी है, वो सिफारिश कर सकेगा, बाकी किसी को अल्लाह के रास्ते में सिफारिश का हक होगा नहीं। इसको अल्लाह ताला फरमाते हैं कि ये बुत जो है अल्लाह की बारगाह में सिफारिश नहीं कर सकेंगे। अब देखिए ये तो एक तो है वो बुत जो लोग अपने हाथों से, जिसके मैं मिसाल दे रहा था, हाथों से बनाकर खड़ा करके जनाब इबादतें शुरू कर दी, एक तो वो तरीका, ये तो वो लोग करते हैं जो बुद्धिस्ट होते हैं, जो हिंदू होते हैं, जो बुद्ध मत के लोग
होते हैं, वो बुतों की पूजा करते हैं। आप अगर इन मुल्कों में गए होंगे तो आपने देखा होगा इतने ऊंचे ऊंचे बुत इन्होंने बनाए हुए, देख के भी इंसान को सख्त वहशत होती है कि क्या अजाब है। लेकिन शिर्क ही की एक किस्म हमारे यहां मुसलमानों में भी पाई जाती है। होते तो कहने को मुसलमान है लेकिन अकीदे इतने कमजोर है, अल्लाह पर ईमान इतना कमजोर है कि बात बात के ऊपर बह जाते हैं। अल्लाह ताला क्या फरमा रहे थे कि आयत पर गौर कीजिए, ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आप इन कुफार से फरमाइए बुलाओ तुम अपने बुतों को, अपने माबूदों को जिनको तुम अल्लाह के अलावा अपना माबूद मानते थे। अल्लाह ताला फरमाते एक जर्रे के बराबर दुनिया की किसी चीज के मालिक नहीं। आज हम लोगों का ईमान अकीदा इतना कमजोर हो गया आमिलों के पास जाते हैं, खुद अपने आमाल को हम लोग देखते नहीं कि हम कौन कौन से बुरे आमाल कर रहे हैं, उन बुरे आमाल के नतीजे क्या हैं, उसको तो हम देखते नहीं और जाते हैं किनके चक्करों में, आमिलों के चक्कर में कि जी फलाना मेरा नुकसान हो गया, बताओ मेरे पर जादू तो नहीं होगा। ठीक है जादू भी होता है लेकिन मेरे दादा हजरत मुफ्ती मोहम्मद शफी साहब रहमतुल्लाह अलैह मारिफुल कुरान के मुसन्निफ दारुल उलूम कराची जिसमें हम लोग आप बैठे हुए इसके बानी, वो फरमाया करते थे कि कोई बड़े से बड़ा जादू, बड़े से बड़ा अमल इंसान को इतना नुकसान नहीं पहुंचाता जितना नुकसान इंसान के मासी और गुनाह इंसान को पहुंचाते। हम लोग ये कहते हैं ना अपने आप को नहीं देखते कि हमारी आमदनी हलाल है हराम है, हम अपने आप को देखते नहीं कि हम किसी दूसरे को अजियतें तो नहीं दे रहे, तकलीफें तो नहीं पहुंचा रहे, इसको तो देखते नहीं। हमारे घर में कौन कौन सी नाफरमानियों के काम हो रहे हैं अल्लाह के, इसको हम देखते नहीं। और देखते इसको हैं कि किसी ने हमारे पर जादू तो नहीं कर दिया, ये तो नहीं कर दिया, वो तो नहीं कर दिया। अरे भाई हो सकता है कि आपके आमाल ऐसे हो जिसके असरात आपके ऊपर ये पड़ रहे हो कि किसकी वजह से आपको नुकसान हो रहा। आमाल तो इंसान को तबाह बर्बाद करते हैं, असल बर्बादी लगाने वाली इंसान के बुरे आमाल होते हैं। हदीस शरीफ में फरमाया कि जो कोई इंसान हराम खाता है अल्लाह ताला उसकी दुआएं कबूल नहीं फरमाते, जो इंसान झूठ बोलता है फरिश्ते जो इंसान के पास होते हैं उस गुना उस झूठ की नहुसत और बदबू से एक मील दूर भाग जाते हैं। अल्लाह ताला फरमाते लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत हो। कुरान पाक में अल्लाह ताला लानत के अल्फाज इस्तेमाल फरमा रहे हैं, एक इंसान सुबह शाम झूठ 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 इतना बोला जाता है हमारे यहां तो गुना भी शायद नहीं समझता, तो क्या उसकी नहुसतें नहीं होंगे। और उन सबको छोड़कर हम पढ़ रहे हैं आमिलों के चक्कर में। एक होती है अमलियात कुरान और सुन्नत के मुताबिक, जो उलमा अगर आमिल हो वो करते हैं। एक होता है कि जी अपने आमाल को देखा नहीं और बस जादू टोने के चक्करों में लग गए, कब्रों के पास जा जाके मुरादे मांगना, ये कमजोर अकीदे की बात है। तरह तरह के वजीफे पढ़ते हैं, आप यकीन मानिए अल्लाह ने दुआओं में जो ताकत रखी है वजीफों में ताकत वो नहीं है, अमलियात में वो ताकत नहीं जो अल्लाह ने किसमें रखी है, दुआओं में रखी है। दुआएं दो तरह की, एक हम और आप अपनी दुआएं मांगते हैं और एक वो दुआएं जो मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें सिखलाई कि इस मौके पर यह पढ़ो इस मौके पर यह पढ़ो, मसनून दुआएं, वो उसमें अल्लाह ने जो ताकत रखी उसमें जो अल्लाह ने असर रखा वो किसी चीज में नहीं। मैंने पहले भी बार बार अपने दर्स में यह बात अर्ज की कि हम दूसरों से जाके दुआएं करवाते हैं तो क्या उनका खुदा कोई और है मेरा खुदा कोई और, हम अपनी दुआएं दूसरों से क्यों करवाएं। मेरा रब भी है, मेरा रब सारी कायनात का रब है, मेरा रब तमाम मखलूकात का रब है, तो जो मेरा रब है तो मेरा राब्ता अपने अल्लाह से इतना कमजोर क्यों है, मेरा राब्ता अपने रब से इतना कमजोर क्यों है कि वो मेरी बात नहीं सुनना मुझे दूसरे के पास जाना पड़ता। अगर मैं इस मदरसे में पढ़ता हूं जिधर मैं बैठा हूं, मैं एक इंसान हूं, मैं एक अच्छा तालिब इल्म हूं, तो मैं अपने उस्ताद से खुद बात कर सकता हूं, मुझे छुट्टी चाहिए, मेरा ये मसला मेरा वो मसला, मेरा उस्ताद है मेरा, मैं उसके पास तालीम हासिल करता हूं, मैं अपनी हर बात अपने उस्ताद से करनी चाहिए मुझको।
अगर मैं दूसरे को सिफारिशी बनाकर ले जाऊं, इसका मतलब है मेरा उस्ताद से रबता अच्छा नहीं है। अगर मेरी माँ है, मेरा बाप है, मैं अपने दूसरे भाइयों से कहूं, बहन से कहूं कि जाके तुम मेरी बात करके आओ, तो मैं क्यों नहीं कर सकता? इसका मतलब है मेरा रबता कमजोर है। अपने रबते को हमें बेहतर बनाने की जरूरत है। और अल्लाह ताला अपने बंदों से रबते करने के लिए किसी सिफारिश का मोहताज नहीं है। अल्लाह ताला अपनी पूरी मखलूक से, माँ बाप से ज्यादा मोहब्बत करने वाला, सबसे बड़ा खैरख्वाह अल्लाह हमारा है। ये तो हम बेवकूफ हैं, ये तो हम नादान हैं, ये हम कमजोर हैं कि अपना राबता अपने अल्लाह से मजबूत नहीं बनाते। अदउनी अस्तजिब लकुम, अल्लाह का वादा है, मेरे से मांगो, दुआएं करो, अस्तजिब लकुम, मैं तुम्हारी दुआएं कबूल करूंगा। लेकिन याद रखिए, दुआएं कबूल होती हैं दो चीजों के साथ। दुआओं के दो पर होते हैं, जैसे जहाज के दो पर हैं, एक पर काट दो जहाज नहीं उड़ता। परिंदे के दो पर हैं, एक पर काट दो परिंदे की परवाज नहीं होती। इसी तरह जब दुआएं परवाज करने के लिए होती, दुआओं के भी दो पर होते हैं। कितने पर होते हैं दुआओं के? दो। अगर वो दोनों पर दुआओं के लगे हुए हुए तो दुआ को कोई नहीं रोकता, दुआ सीधी अल्लाह की बारगाह में पहुंचती। एक अकल हलाल, दूसरा सिद्क मकाल। कितनी है? दो पर कौन से दुआओं के? अकल हलाल, सिद्क मकाल। अकल हलाल का मतलब है आमदनियां हलाल बनाओ, आमदनियां हलाल खाओ, हराम आमदनी के साथ दुआएं कबूल नहीं होती। सिद्क मकाल, बात सच्ची करो, झूठ मत बोलो। ये झूठ जो है और हराम आमदनी, कहने को ये दो लफ्ज हैं लेकिन बेशुमार गुनाहों की बुनियादें हैं। उम्मुल खबाइस, उम्मुल जुनूब, गुनाहों की मां है ये। एक झूठ हजारों गुनाहों को जन्म देता है, एक हराम लुकमा हजार हराम कामों को जन्म देता। तो हदीस शरीफ में फरमाया ना नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कि लोग हाथ उठा उठाकर दुआएं मांगते हैं, यूं ऊंचे ऊंचे हाथ उठा उठाकर, बहुत ऊपर ऊपर, और कहते हैं या रब या रब या रब, यूं कहते हैं ए मेरे रब ए मेरे रब, यूं करके दुआएं मांगते हैं। अल्लाह ताला फरमाते हैं अन्ना उससे जागू लगो, मैं कैसे उनकी दुआओं को कबूल कर लूं? अकलू हूं हरामुन, लिबास हूं हरामुन, वताम हूं हराम, कि उनका खाना हराम, उनका पीना हराम, उनका लिबास हराम, का ताजा दुआएं कबूल हो जाएंगी? झूठ बोलना, धोखा देना, दो नंबर क्वालिटी का माल एक नंबर करके बेचना, सूद लेना, रिश्वतें लेना, चोरियां करना, डाके डालना, माल छीनना, जो सारी हराम की किस्में हैं सब इसमें दाखिल। तो जब ये बात है तो अल्लाह से रब्ता तो कमजोर होगा, अल्लाह से कहां से रब्ता मजबूत होगा? तो एक ये जो आयत आई तो बुत परस्तों के बारे में, उन लोगों के बारे में जो बुतों की पूजा पाठ करते हैं, लेकिन उसी की एक किस्म मुसलमानों के अंदर राइज है जो कब्रों से अपनी मुरादें मांगते हैं, गैरुल्लाह के सामने हाथ फैलाते हैं, नजीमियों काहिनों पामिस्ट इनके पास जा जाकर अपने हाल पता करते हैं। क्या हमारा यकीदा नहीं, क्या हमारा यकीदा नहीं कि अल्लाह के अलावा किसी को गैब का इल्म नहीं? वही गैब का मालिक, उसी को गैब का इल्म, किसी को नहीं गैब का इल्म, हत्ता के अल्लाह के नबी को भी इल्म नहीं। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो गैब की बातें बतलाई वो अल्लाह ताला ने आपको बताई, आपने वो बातें बताई लेकिन कुछ सारी नहीं। कुरान करीम ने अकीदा जगह जगह बयान किया, अल्लाह की जात में अल्लाह की सिफात में कोई शरीक नहीं, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह को, गैब का इल्म सिर्फ अल्लाह को, वो अल्लाह की सिफत, वो अल्लाह की शान। तो जो लोग गैरुल्लाह के पास जाके अपने हाल पता करते हैं, ये हमारे कमजोर ईमान की अलामत है, वो भी इसमें दाखिल है। अल्लाह ताला फरमाते हैं हत्ता इज़ा फुज़िअ अन क़ुलूबिहिम क़ालू माज़ा क़ाला रब्बुकुम, यहां तक के जब उनके दिलों की घबराहट दूर होगी वो कहेंगे क्या कहा था तुम्हारे रब ने, फरिश्ते कहेंगे हक कहा था, वहुव अलियुल कबीर, और अल्लाह ताला बहुत अली है, बुलंद है, कबीर है। अल्लाह, कुरान पाक की जो ये आयत हमने पढ़ी है, कुरान पाक की आयत का पहला जुमला आया ला यमलिकूना मिसकाल ज़र्रतिन व मा लहुम फीहिम मिन शिर्क, ये जो जुमला आया कुरान पाक का, ये मुख्तलिफ मुशरिकीन के मुख्तलिफ अकीदे थे।
उन अकीदों का यहां बयान है। बाज लोग तो वो थे जो इन बुतों को ही समझते थे कि बुत ही हमारी हाजत को पूरा करेंगे, यानी खुद हाथों से बुत बनाए और बनाने के बाद खड़ा कर दिया, खड़ा करने के बाद अब ये समझते थे कि यही हमारी हाजतों को पूरा करने वाले हैं। इनके बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने यह फरमाया कि ला यमलिकून मिसकाल ज़र्रतिन फिस समावाति वला फिल अर्ज़। ये जो बुत तुमने बनाए, इन बुतों को आप ये समझते हो कि ये हाजत पूरी करेंगे, जरूरियात को पूरा करेंगे, ये तो जमीन और आसमान के एक जर्रे के वजन के बराबर भी मालिक नहीं। वमा लहुम फीहिमा मिन शिर्किन, और न ही ये जो बुत हैं ये इस जमीन और आसमान के अंदर अदना सा भी कोई शिराकत रखते हैं। वमा लहुम मिन जहीर, बाज लोग ये समझते थे, बाज बुत परस्तों का यह अकीदा था कि ये बुत जो हैं ये हाजत तो पूरी नहीं करते लेकिन अल्लाह के मददगार हैं। बाज लोगों की क्या अकीदा था कि बुत हाजत तो पूरा नहीं करते लेकिन अल्लाह के नौजुबिल्ला क्या हैं, मददगार है, अल्लाह को इनकी मदद की नौजुबिल्ला जरूरत है। उस अकीदे की तरबीत के लिए अल्लाह ताला इस आयत को लेकर आया कि मा लहू मिनहुम मिन जहीर, अल्लाह ताला के यो कोई मददगार नहीं है, अल्लाह को क्या जरूरत है किसी की मदद की। जो इंसान अपने खाने में अल्लाह का मोहताज, पीने में अल्लाह का मोहताज, सांस लेकर यूं अंदर गया इसको निकालकर बाहर लाने में अल्लाह का मोहताज, वो क्या मदद करेगा अल्लाह की। उसको अल्लाह ताला ने फरमाया कह दे वह मार, बाज लोगों का कीदा यह है कि वो उसके मददगार है, इसकी तरदीद कर दी। बाज ऐसे थे वो यूं कहते थे कि अल्लाह ताला के, बाज लोग ये कहते थे, उनका यकीदा था कि ये मददगार भी नहीं है, हाजत भी पूरी नहीं कर सकते, मगर ये अकीदा रखते थे कि ये जो बुत है ये अल्लाह की बारगाह में हमारी सिफारिश कर देंगे। पहली किस्म कौन सी थी, वो समझते थे कि हमें खालिक और मालिक भी यही, हमारी जरूरतें भी ये बुत पूरी करेगा, उसकी भी पहली आयत से तरदीद कर दी। बात समझते थे कि ये अल्लाह की मददगार हैं, उसकी भी तरदीद कर दी। तीसरा तबका ये था, वो ये समझता था कि ये जो बुत है ये अल्लाह के सामने हमारी सिफारिश कर देगी तो हमारा काम बन जाएगा। कुरान पाक की इस आयत में अल्लाह ताला ने इसकी तरदीद की कि वला तनफउ शफाअतु इंदहू, अल्लाह के पास कोई सिफारिशी नहीं, कोई अल्लाह की बारगाह में सिफारिश नहीं कर सकता, इल्ला लिमन अज़िनला, मगर जिसको अल्लाह सिफारिश की क्या देगा, इजाजत देगा। मैंने जैसा अर्ज किया कि अल्लाह की बारगाह में बोलना कोई आसान काम थोड़ा, वो मालिक है, वो खालिक है, वो बादशाहों का बादशाह है, उसकी जात कुन फयकून है, कौन बोल सकता है, जिसको इजाजत देगा वो बोलेगा, अल्लाह के नबी सिफारिश करेंगे। बच्चे जैसे मैंने कहा कि छोटे छोटे मासूम बच्चे जिनका इंतकाल हो जाता है, मां बाप के लिए सिफारिश करेंगे, शहीद सिफारिश करेगा, हाफिज कुरान सिफारिश करेगा, या जिसको अल्लाह ताला हुक्म देंगे वही जानते हैं वो दिख करेगा, और किसी का नहीं। तो अल्लाह ताला ने इस नजरिए की भी तरदीद कर दी कि ये कोई काम नहीं कर सकते। फिर आगे अल्लाह ताला फरमाते हैं कि हत्ता इजा फुज़िअ अन कुलूबिहिम क़ालू माज़ा क़ाला रब्बुकुम, यानी सूरत हाल ये होगी कि जब अल्लाह ताला किसी को कोई हुक्म देते हैं, एक इस आयत की तशरीह में ये एक आता है, रिवायात आती है, हदीस शरीफ आती है कि बुखारी शरीफ में आता है, हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह अन्हु ये फरमाते हैं कि जब अल्लाह ताला आसमान में कोई हुक्म नाफिज फरमाते हैं, अल्लाह ताला आसमान में से कोई हुक्म जमीन के लिए भेजते हैं, तो सब फरिश्ते खुशू और खुजू से अपने पर मारने लगते हैं, यूं फरिश्ते खुशू की वजह से अपने पर मारते हैं और मदहोश हो जाते हैं। जब उनके दिलों की घबराहट और दिलों की हैबत और जलाल अल्लाह ताला का कम होता है तो कहते हैं कि तुम्हारे रब ने क्या कहा, एक दूसरे से पूछते हैं, दूसरा कहते हैं कि अल्लाह ताला ने फलानी बात फरमाई थी, यानी इतनी कैफियत उनके ऊपर तारी होती है मदहोशी की कि उनको पता ही नहीं चलता कि कहा क्या गया, तो एक दूसरे को बताते नहीं अल्लाह ताला ने ये कहा। और मुस्लिम शरीफ में ये तशरीह आती है इस आयत की, हजरत अब्दुल्ला इब्न अब्बास रजी अल्लाह अन्हुमा से ये रिवायत मनकूल है कि किसी सहाबी से ये रिवायत करते हैं कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि हमारा रब जब कोई हुक्म देता है तो अर्श को उठाने वाले फरिश्ते तस्बीह करने लगते हैं, इनकी तस्बीह को सुनकर इनके करीब वाले जो फरिश्ते हैं वो तस्बीह करने लगते हैं, फिर
उनकी तस्बीह को देखकर अगले वाले फरिश्ते तस्बीह करने लगते हैं। यहां तक के जो फरिश्तों की तरतीब दुनिया तक आती है वो सब लाइन से तस्बीह करनी शुरू कर देते हैं, यहां तक कि ये नौबत आसमान तक पहुंच जाती है। यानी यूं हुक्म आया, नीचे तक तस्बीह करते हुए चले आ गए, फिर इनकी तस्बीह को सुनते हुए बाद वाले जो आसमान दुनिया के जो फरिश्ते होते हैं, करीब के फरिश्ते, वो भी तस्बीह करने लग जाते हैं। फिर वो पूछते हैं कि भाई क्या बात है, हम जो तस्बीह करने को हुक्म आया, वो ऊपर वाले बताते हैं कि ये हुक्म आया, नीचे वाले उनको ये तस्बीह करो। फिर अल्लाह का हुक्म इस तरह आता है, ये मतलब है इस आयत का भी। इस आयत को आप पढ़िए, हत्ता इज़ा फुज़िया अन कुलूबिहिम, यहां तक के फरिश्तों की दिलों की घबराहट जब दूर होती है, कालू यानी जब कोई हुक्म आया, फरिश्ते को घबरा उठे, परेशान हो गए, उनकी परेशानी कम हुई, कालू तो फरिश्ते पूछते हैं माजा काला रब्बुकुम, आपके रब ने क्या हुक्म दिया था, तो दूसरा फरिश्ता कहते हैं कि ये दिया था, वो कहते हैं कि हक, जो कहा हक कहा मेरे रब ने, वह हुवल अलीयुल कबीर, और वो अल्लाह वो है जो अली है, सबसे बुलंद है, कबीर सबसे बड़ा। फिर अल्लाह ताला अपनी तौहीद की निशानी बयान करते हैं, अल्लाह ताला फरमाते हैं कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, उनसे पूछिए मन यरज़ुकुकुम मिनस समावाती वल अर्ज़, तुमको कौन रिज़्क देता है आसमान और जमीन में। रिज़्क देखो, रिज़्क कोई मामूली बात, हर इलाके का इंसान उसका अलग मिजाज, हम कराची के लोग एक अलग मिजाज, अफ्रीका के लोग अलग मिजाज, पंजाब के लोगों का अलग मिजाज, सरहद के लोगों का, बलूचिस्तान का अलग मिजाज, अफगानिस्तान इंडिया के खुरबो जवाब, फैल चलते चले जाइए दुनिया के अंदर, हर एक को रिज़्क दे रहा है। फिर कितनी मखलूकात अल्लाह की, हजारों लाखों मखलूकात, कोई समंदर में, कोई फिजाओं में, कोई हशरातुल अर्ज मिट्टी में, कोई रिज़्क कमाता नहीं है सिवाय इंसान के, हम इंसान रिज़्क कमाता है, बाकी इतनी हजारों जो मखलूकात हैं अल्लाह की, वो रिज़्क कमाती है नहीं, उन सबको अल्लाह रिज़्क देता है। वो मशहूर वाक़या आता है ना कि हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम को अल्लाह ने हुक्म दिया अपनी बीवी के साथ, मक्का मुकर्रमा पहुंचे, बिल्कुल लकदक सहरा, सोताखाना काबा भी नहीं था, वहां पहुंचे और उनके बेटे साथ, इस्माइल अलैहिस्सलाम सात बेटे, छोटा गोद का बिल्कुल, अल्लाह का हुक्म आया मुल्क शाम चले जाए, बीवी बच्चों को यहां छोड़ दें। अब कहां छोड़े, किसके पास छोड़े, लकदक सहरा रवाना हो गए, बीवी आवाज देती रही कि भी कहां जा रहे हैं, वो चलते चले जा रहे। बीवी ने पूछा अल्लाह का कोई हुक्म आया, तो पीछे मुड़कर कहा कि अल्लाह का हुक्म आया, और मुल्क शाम रवाना हो गए। आप अंदाजा कीजिए, लकदक सहरा में छोटा शेरखार बच्चा गोद का और एक बीवी इसको छोड़ के रवाना, दिल में ख्याल आया कि मेरे बच्चों के रिजक का खाने का क्या बनेगा, मेरे खाने का क्या बनेगा। यही वाक्य के बारे में हजरत मूसा अलैहि सलाम के बारे में भी आता है कि मूसा अलैहि सलाम को भी अल्लाह ने जबल तूर पे बुलाया, तो बीवी और छोटा बच्चा, बीवी और बिल्कुल गोद का बच्चा साथ जंगल में छोड़कर हुक्म आया कि जबल तूर पे आ जाए। ये जाने लगे तो दिल में ख्याल आया कि मेरे बीवी बच्चों का क्या बनेगा। तो ये वाक्य वहां पर भी आता है कि अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि इस चट्टान के ऊपर आसा मारो, तो चट्टान पर आसा मारी, अंदर से दूसरी चट्टान, चट्टान टूट के दूसरी चट्टान निकल आई, फिर दूसरी चट्टान के ऊपर आसा मारी तो तीसरी चट्टान निकल आई, तीसरी चट्टान पर आसा हुक्म आया तो मारो, तीसरी चट्टान पर आसा मारी तो अंदर से वो चट्टान टूटी, तो एक जानवर बैठा हुआ, उसके मुंह में एक पत्ता था, वो पत्ता खा रहा। अल्लाह ताला ने ये बताया कि जो अल्लाह तीन चट्टानों के अंदर किसी मखलूक को रिज़्क दे सकता है, वो अपने महबूब को और अपने नबी के औलाद को और बीवी को क्या बेरिज़्क के छोड़ देगा। तो इतनी मखलूकात पे कमाने वाली मखलूक सिर्फ कौन सी है, एक इंसान, बाकी सब तवक्कुलन अला अल्लाह जिंदगी बसर करते, किसी की जिंदगी इंसान से ज्यादा, किसी की कम, ये अल्लाह ही को खबर। यहां अल्लाह ताला फरमाते मन यरज़ुकुकुम मिनस समावाती वल अर्ज़, कौन तुमको रिज़्क देता है आसमान में और जमीन में। कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप फरमा दीजिए अल्लाह रिज़्क देने वाला कौन है, अल्लाह। रिज़्क देने के इतने मतलब हैं, पैसे मिल जाना, फिर उन पैसों से रिज़्क का सामान बाजारों से मिल जाना, भाई ये भी तो हो सकता है ना कि हमें सामान ही ना मिले बाजारों से, पैसे तो हैं लेकिन मिल ही कुछ नहीं रहा, मिल जाए लेकिन खाना हजम नहीं हो रहा,
ये भी तो होता है ना भाई, खाना भी है, पैसे भी हैं, घर बार भी है, लेकिन हलक से कोई चीज उतर नहीं रही। बीमारियां नऊज बिल्ला अल्लाह महफूज फरमाए ऐसी हैं। तो अल्लाह ने पैसे भी दिए, बाजार के अंदर से अल्लाह ने हमको रिजक का सामान भी दिया, खाना हमें वक्त पर भी मिला और वो हजम भी हो गया। ये सारा रिजक है, ये सारा रिजक है। कोई एक चीज ना हो तो आप बताइए आप क्या कर लेंगे। बाज औकात ऐसी तकलीफ पेश आती है कि खाना हजम नहीं होता, दुनिया जहां के डॉक्टर सौ सौ जतन कर लें रिजक हलक में जा ही नहीं रहा। तो अल्लाह ताला फरमाते हैं कि सब चीजें रिजक के अंदर दाम, सब चीजें रिजक में। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि जब ही तो फरमाया कि बस रिजक मैंने दिया, खिलाया भी मैंने, पिलाया भी मैंने, हजम भी मैंने करवाया, तुम इतना कह दिया कर दो, इतना कह दिया करो अल्लाहुम्म लकल हम्दु व लकल शुक्र, या अल्लाह आपका शुक्र आपने रिज़्क अता कर अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी अतमना व सखाना व जअलना मिनल मुस्लिमीन। ये दुआ मसनून दुआ पढ़ लिया करो अल्हम्द। एक और दुआ थी अल्हम्दुलिल्लाहि अल्लज़ी अतमनी हाज़ा व रज़क़नीही मिन गैर हौलिन मिन्नी वला कुव्वा, ए अल्लाह तमाम तारीफ, तमाम तारीफ अल्लाह के लिए। अतअमनी, जिसने मुझको खिलाया, व सखानी, जिसने मुझको पिलाया, मिन गैर हौलिन मिन्नी वला कुव्वा, मेरी किसी ताकत, मेरी किसी मजाल के बगैर। आप मुझको बताइए, कभी सोचिए बैठकर कि पूरा सिलसिला जो इंसान के खाने पीने का अल्लाह ने बनाया, इसमें इंसान का अपना क्या अमल दखल है? बताइए आप क्या अमल दखल है आपका? कुछ भी नहीं। ना रिज़्क की चीजें आपने अपने हाथों से पैदा की, ना हाजमे के अंदर आपका अपना कोई अमल दखल, ना कमाना तो अल्लाह ताला, ये तो उसका है। हम कहते हैं हम कमाया, अल्लाह का शुक्र, अल्लाह ने हमें कमाने का काबिल बनाया, लेकिन सब कुछ करके तो अल्लाह ही ने दिया, तरतीब तो सारी अल्लाह ने बनाकर दी, सलाहियतें भी अल्लाह ने दी, अकल भी अल्लाह ने दी, काम के काबिल भी अल्लाह ने बनाया। कोई खुदा ना खासा ऊंच नीच हो जाए तो देख लो क्या होता। इसको अल्लाह ताला फरमाते कि बताओ, यानी इस आयत को इस पसंदर में पढ़िए आप कि बताओ किसने तुमको रिजक दिया आसमान में और जमीन में, रिजक भी, हाजमा भी, उसका इस्तेमाल भी, सब चीजें रिजक में दाखिल है। बोल बोलिल्लाह, फरमा दो, कह दो कि अल्लाह ने। वह इन्ना व अय्याकुम लअला हुदन औ फी ज़लालिम मुबीन, मैं या तुम हिदायत पर हैं या गुमराही पर हैं। यहां यह नहीं कहा, देखो जब एक उसूल अजीब उस आयत है, इस आयत का पसमंजर समझिए। ये आयत ये बयान कर रही है, मुनाजरा हो रहा है गैर मुस्लिमों के साथ अल्लाह के नबी का, आयत उतर रही है कि उन गैर मुस्लिमों को ये बातें बताओ। यहां आप ये भी तो कह सकते थे कि देखो तुम गलती पर हो, तुम गुमराही पर हो, जैसे हमारे यहां लोग एकदम मुंह पर मार देते हैं बात कि तुम गलती पर हो, आपने गलती की, तुमने गलती की, तुम गुमराही पर हो। अब यहां अल्लाह के नबी है 100% हक पर हैं, इसके अंदर तो कोई दूसरी राय हो ही नहीं सकती। और जो अल्लाह को नहीं मान रहे वो 100% किसके ऊपर है? गुमराही पर है। यहां आप अल्लाह ताला ने यूं नहीं कहा कि तुम उनको यूं कह दो कि तुम गुमराही पर हो। अल्लाह ताला फरमा रहे हैं कि देखो मैं या तुम में से कोई हिदायत पर है और कोई गुमराही पर, वाज तौर पर उनको बुरा मत कहो। ये एक उसूल बयान किया बहस व मुबासे का कि बहस व मुबासे में किसी दूसरे को एकदम चढ़ाई मत कर दो उसके ऊपर। यकीनन अल्लाह के नबी हक पर होंगे, अल्लाह के नबी ही तो हक पर हैं, और कौन हक पर? और जो बातिल है, जो अल्लाह को नहीं मानता, वो यकीनन गुमराही के ऊपर हैं। उसको अल्लाह ताला फरमा दे वह इन्ना ओ इयाकुम, में या तुम लाला हुदन, दोनों में से कोई एक हिदायत पर है औफी जलालिन, या गुमराही पर है वाज तौर पर। मतलब यह है वाजे तौर पर दूसरे को बुरा भला नहीं कहा मुंह के ऊपर। ये एक उसूल बयान किया अल्लाह ताला ने। कुल ए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ला तुसअलून अम्मा अजरमना वला नुसअलु अम्मा तअमलून, नहीं सवाल किया जाएगा अम्मा अजरमना, यानी हमारे जराइम का सवाल तुमसे नहीं होगा, तुम्हारे जराइम का सवाल हमसे नहीं होगा। हर इंसान अपने अपने आमाल का खुद जिम्मेदार। قل اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرما دی یجمع بیننا ربنا ثم یفتح بیننا بالحق, اللہ تعالی ہمیں جمع کریں گے آخرت میں, پھر ہمارے درمیان فیصلہ فرمائیں گے انصاف کے ساتھ. وہو الفتاح العلیم, اور اللہ ہی صحیح فیصلہ کرنے والے, جاننے والے, فیصلہ کرنے والی ذات کون ہے؟ وہ اللہ. بس اتنا ہی رہنے دی, وقت پورا ہو گیا. اللہم صلی اللہ علیہ وسلم, اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم.
ربنا ظلمنا انفسنا فان لم تغفر لنا وترحمنا لنكون